ओम नमो भगवते वासुदेवाय का अर्थ क्या है वासुदेव के गुण क्या होते हैं भगवान श्री कृष्ण को वासुदेव क्यों कहा गया है दोस्तों वासुदेव भगवान अर्थात जो वासुदेव भगवान नर में से नारायण बने उन्हें मैं नमस्कार करता हूँ जब नारायण हो जाते हैं तब वासुदेव कहलाते हैं वे सभी तो भगवान हैं वे देहधारी रूप में भगवान कहलाते हैं वे भगवान क्यों कहलाते हैं कि भीतर संपूर्ण भगवान प्रकट हुए हैं इसलिए हम उन्हें देह सहित भगवान कहते हैं। और जो महावीर भगवान हुए ऋषभदेव भगवान हुए वे पूर्ण भगवान कहलाते हैं कृष्ण भगवान तो वासुदेव भगवान कहलाते हैं उसमें कोई शक नहीं है वासुदेव यानी नारायण नरमे से जो नारायण हुए ऐसे भगवान प्रकट हुए थे उन्हें हम भगवान कहते हैं नमो भगवते वासुदेवाय का जरा विशेष रूप से स्पष्टीकरण देखते हैं ये श्री कृष्ण भगवान वासुदेव हैं। ऋषभदेव भगवान के समय से लेकर आज तक वैसे ही नौ वासुदेव हो चुके हैं वासुदेव यानी जो नरमे से नारायण बने उस पद को वासुदेव कहते हैं तब त्याग कुछ भी नहीं उनके तो मारधाड़ झगड़े तूफान सब कुछ उनके प्रतिपक्षी के साथ होते हैं इसीलिए तो उनके प्रतिपक्षी के रूप में प्रतिवासुदेव जन्म लेते हैं वे प्रतिनारायण कहलाते हैं उन दोनों के झगड़े होते रहते हैं और तब नौ बलदेव भी होते हैं कृष्ण वासुदेव कहलाते हैं और बलराम जो कि श्री कृष्ण के बड़े भाई बलदेव कहलाते हैं andandra, भगवान रामचंद्र जी वासुदेव नहीं कहलाते रामचंद्र जी बलदेव कहलाते हैं लक्ष्मण वासुदेव कहलाते हैं और रावण प्रति वासुदेव कहलाते हैं रावण पूज्य हैं, रावण खास पूजा करने योग्य हैं, लोग उनके पुतले जलाते हैं भयंकर तरीके से जलाते हैं ऐसा उल्टा ज्ञान जहां फैला हुआ है इस काल के वासुदेव यानी कौन कृष्ण भगवान इसलिए यह नमस्कार कृष्ण भगवान को पहुंचते हैं उनके जो शासन देव होंगे उन्हें पहुंचते हैं वासुदेव पद अलौकिक है वासुदेव तो कैसे होते हैं एक आंख से ही लाखों लोग डर जाएं, ऐसी तो वासुदेव की आंखें होती हैं उनकी आंखें देखकर ही डर जाए वासुदेव पद का बीज कब पड़ेगा वासुदेव होने वाले हो तब कई अवतार पहले से ऐसा प्रभाव होता है वासुदेव जब चलते हैं तो धरती धमधमती है हां धरती के नीचे से आवाज आती है अर्थात वह बीज ही अलग तरह का होता है उनकी हाजिरी से ही लोग इधर उधर हो जाते हैं उनकी बात ही अलग है वासुदेव तो मूलत जन्म से ही पहचाने जाते हैं कि वासुदेव होने वाले हैं कई अवतारों के बाद वासुदेव होने वाले हो उसका संकेत आज से ही मिलने लगता है तीर्थम कर नहीं पहचाने जाते मगर वासुदेव पहचाने जाते हैं उनके लक्षण ही अलग तरह के होते हैं प्रति वासुदेव भी ऐसे ही होते हैं तो तीर्थंकर पिछले अवतारों में कैसे पहचाने जाते हैं तीर्थंकर सीधे सादे होते हैं उनकी लाइन ही सीधी होती है उनके दोष होते ही नहीं उनकी लाइन में दोष आते ही नहीं और दोष आ भी जाए तो किसी भी तरह से यानी ज्ञान से वापस वहीं के वहीं आ जाते हैं वह लाइन ही अलग है जबकि वासुदेव तथा प्रति वासुदेव में तो कई अवतार पहले से ही ऐसे गुण होते हैं वासुदेव होना यानी नर में से नारायण हुए कहलाते हैं नर से नारायण यानी किस फेज से जैसे कि जब पड़वा होता है तभी से पता नहीं चल जाता कि अब पूनम होने वाली है उसी प्रकार कई अवतार पहले से पता चल जाता है कि ये वासुदेव होने वाले हैं नहीं बोलना उल्टा कृष्ण या रावण को डोट ये जो तिरसठ शला का पुरुष कहलाते हैं उन पर भगवान ने मुहर लगाई कि ये सारे भगवान होने लायक हैं इसलिए हम अकेले अरिहंत को भजें और इन वासुदेव को नहीं भजें तो वासुदेव भविष्य में अरिहंत होने वाले हैं यदि वासुदेव का उल्टा बोलेंगे तो फिर अपना क्या होगा लोग कहते हैं ना कि कृष्ण को ऐसा हुआ है वैसा हुआ है ऐसा नहीं बोलते उनके बारे में कुछ मत बोलना उनकी बात अलग है और तू जो सुनकर आया वह बात अलग है क्यों जो, जो कृष्ण भगवान अगली चौबीसी में तीर्थंकर होने वाले हैं, जो रावण अगली चौबीसी में तीर्थंकर होने वाले हैं उनकी बात करके जोखिमदारी क्यों मोल लेते हो तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा और आप हमारे चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें आपके एक लाइक से ही हमें प्रेरणा मिलती है और हम मोटिवेट होते हैं धन्यवाद